हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। हेयर इज आवर टी टाइम। हमारे बिस्किट्स, चाय और हमारी बडीज और हमारी छोटी सी पार्टी हो रही है। मेरे बडीज भी इंजॉय कर रही हैं एक बिस्कुट का टेस्ट और इन्हें अच्छा लग रहा है ये कुरकुरा कुरकुरा बिस्किट लाइक फॉरेजिंग टॉय की तरह। और ये अपने टाइम पे हमारे पास पहुंच ही जाते हैं कि कुछ मिस ना हो जाए। और इवनिंग टाइम हम साथ में स्पेंड कर रहे हैं, अच्छा टाइम है। और ये मेरी हॉबी है, ऑल डे स्पेंड ग्रेट क्वालिटी टाइम विथ माय बडीज।